हेलो फ्रेंड, आज मैं इस वीडियो में JBL कार स्पीकर का रिव्यू करूंगा और साउंड टेस्ट भी करूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यह है JBL का कार स्पीकर। यह 6 इंच का स्पीकर है जिसका मॉडल नंबर है क्लब 6522 और ये 60 वाट्स RMS में आता है और ये टोटल इसका पिक पावर है 180 वाट्स का है। और इसका लुक बाय देखा जाए तो बहुत ही बढ़िया है और इसके साथ ये ट्यूटर भी आता है। तो देख सकते हैं ये स्पीकर काफ़ी ही अच्छा स्पीकर है और मटेरियल भी इसमें बहुत ही अच्छा यूज किया गया है JBL द्वारा। इसका इनक्लोजर जो रबर दिया है वो भी बहुत ही अच्छा क्वालिटी का यूज किया गया है। और ये ट्यूटर जो है इसमें आपको मिलता है जिसका ये बटन है, आप इसको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। इसका साउंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है और देख सकते हैं इसका लुक ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है। और इसके साथ प्रोटेक्शन के लिए ग्रिल दिया आता है और ये स्पीकर के साथ प्रोटेक्शन ग्रिल भी मिलता है। तो ये ग्रिल भी देखा है जो ये भी काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है। और यहाँ पे देख सकते हैं JBL का लोगो है। कुछ इस तरह दिखता है, तो अब मैं इसका साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। तो इसको मैं अपने कनेक्ट कर लेता हूँ वायर से। Change your car.